हेलो गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। बराए मेहरबानी आप नए तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि आप तक आने वाली वीडियो हमारी ऐसी मिलती रहे। अभी देख रहे हो कि गधे जो हमने दूसरी जगह पे बांधे हुए हैं। तो आपको वीडियो हमारी लाजमी पसंद आए तो पसंद आए शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, फुल वॉच टाइम कर देना। और जैसे कि गधे अब देख रहे हो कि खामोश खड़े हैं, और ये पूरा जंगल है जहाँ पे हमने ये गधे खड़े किए। अभी ये एक गधा आया इधर, गद्दी को उन्हें बांध के रखा हुआ है। इसके पास सारे गधे आने वाले हैं। तो प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब लाजमी कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना, क्योंकि अब तक आने वाले वीडियो हमारे से मिलते रहे। इसे हमारी सपोर्ट करते रहें, हम आपके लिए वीडियो जो लाते रहेंगे। आपका बहुत बड़ा शुक्रिया, जैसे कि हमारी सपोर्ट करें। हम आपके लिए इतनी मेहनत जो करते हैं, तो ये सिर्फ आपकी वजह से हमारा जहाँ पे है, जो ये आपकी वजह से हम हैं। आपका बहुत बड़ा शुक्रिया।